हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सलीम अंसारी और आप देख रहे हैं टेक्निकल सलीम यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले अमित भड़ाना साउंड इफेक्ट के बारे में। अमित भड़ाना अपनी वीडियोस में कौन से साउंड इफेक्ट लगाते हैं। अगर आप एक यूट्यूबर है और आप वॉइस बनाते हैं या कॉमेडी बनाते हैं तो आपके लिए साउंड इफेक्ट बहुत ही ज़रूरी है। साउंड इफेक्ट से आपकी वीडियो में चार जान लग जाती है। तो आप भी चाहते हैं बेस्ट साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना, वो भी बिना कॉपीराइट के, कि आपकी वीडियोस पे कॉपीराइट ना आए। तो मेरी इस वीडियो देखिए, मैं इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट दूंगा जो कि अमित भड़ाना की वीडियो के होंगे और बाकी और भी अलग साउंड इफेक्ट हैं जो कि आपकी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिए। पहले हम साउंड इफेक्ट सुन लेते हैं। Oh no! Hey! Bonk! उम्र सारी गपदा सा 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 गपदा पदा पदा। It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! तो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये सब साउंड इफेक्ट अच्छे लगे होंगे और आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, और लिंक पर क्लिक करिए और साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करिए, वो भी बिना कॉपीराइट के अपनी वीडियोस में यूज़ करिए। मैं आप लोगों से मिलता हूँ अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच।